दोस्तों फ्रेम में जो पीछे महिला दिख रही है, ये महिला 1 साल के अंदर 1 करोड़ रुपए का वसूली कर चुकी है। ये कोई फ्रॉड नहीं है, ये हमारी साउथ इंडिया की एक टीटी है जिन्होंने 1 साल के अंदर 1 करोड़ का चालान काटा। तो इससे ये पता चलता है कि देश में अभी भी कितने नागरिक बिना टिकट के सफर करते हैं। इससे ये पता चलता है कि देश में अभी भी जागरूकता की कितनी कमी है। इस जाबाज काम के लिए इस महिला को काफ़ी ज़्यादा प्रोत्साहन मिला, काफ़ी ज़्यादा अवार्ड मिले। मुझे तो नहीं पता इनको इस काम के लिए इन उस 1 करोड़ में से कुछ इनको मिला कि नहीं मिला, बट अगर आपको पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं।